नमस्कार दोस्तों, घरेलू नुस्खे चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आप लोग हमारे चैनल को आज सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों, बदलता मौसम अपने साथ कई बीमारियां लेकर आता है और मानसून के मौसम में खासकर सिर दर्द, जुकाम और खांसी की समस्या आम होती हैं। इन सामान्य से दिखने वाली बीमारियों का अगर सही समय पर उपचार न किया जाए तो ये आपके शरीर में गंभीर समस्या पैदा कर देती हैं। खांसी भी एक ऐसी समस्या है जो मौसम में बदलाव से आपको दिक्कत दे सकती हैं। मौसम की जरा सी करवट लोगों को खांसी और जुकाम जैसी समस्याएं दे सकती हैं। अगर खांसी का समय रहते इलाज ना किया जाए तो ये टीबी का रूप ले सकती हैं। हालांकि खांसी होने पर यह पता होना जरूरी है कि आपको कैसी खांसी है। सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी ज़्यादातर लोगों को परेशान कर देती हैं। खांसी चाहे बड़े को हो या फिर बच्चों को, सभी को परेशान कर देती हैं। ये एक ऐसी समस्या है जो घर के किसी भी सदस्य को होने पर पूरे घर को तकलीफ में डाल देती है। खांसी होने पर इंसान को अपने सभी काम करने में दिक्कत आती है और उसका किसी भी काम में मन नहीं लगता। अगर आप भी बाजार से खांसी का सिरप लेकर परेशान हो गए हैं और आपकी खांसी जाने का नाम नहीं ले रही है तो हम आपको इसी समस्या से निजात पाने का बेहद आसान और अचूक उपाय बताने जा रहे हैं, जिसे आजमाकर आप मिनटों में खांसी की समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, आइए जान लेते हैं खांसी को दूर करने के असरदार उपाय। नंबर 1, अगर आप काफ़ी समय से खांसी की समस्या से परेशान हैं तो 1 चम्मच शहद लेकर उसे चाट लें। ऐसा करने से आपके शरीर में बनने वाला कफ जल्द ही निकल जाएगा और खांसी से राहत मिलेगी। नंबर 2, दवाइयाँ खाने के बाद भी अगर खांसी कम नहीं हो रही है और खांसते खांसते आपके सीने में दर्द हो गया है तो आप सरसों तेल को गर्म करके उसमें थोड़ा कपूर मिलाकर अच्छी तरह से छाती और पीठ की मालिश करें। दिन में 3 बार तक ऐसा करने से खांसी की समस्या और दर्द से छुटकारा मिलता है। नंबर 3, अगर आपको सूखी खांसी है तो एक बतासे में थोड़ा सा लौंग का तेल लगाकर खा लें। ऐसा करने से आपको सूखी खांसी में काफ़ी राहत मिलेगी। नंबर 4, खांसी से छुटकारा पाने का सबसे अचूक तरीका है गाय के घी को लेकर उसे छाती पर मलना। दिन में 2 बार ऐसा करने से भी खांसी में जल्दी आराम मिलता है। दोस्तों, अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।